इंसान का हाल तो यही है, जब हम उसे अपनी रहमत का मजा चखाते हैं, कोई नेमत देते हैं, दौलत देते हैं, इज्जत देते हैं, तो ये फरेहा बेहा, खुशी से ये अपने आपे में नहीं समाता, ये इतराने लगता है, मगरूर हो जाता है, घमंड में मुब्तला हो जाता है। और जब इनके अपने करतूतों की वजह से कभी इनके ऊपर कोई तकलीफ आ जाती है तो इंसान इंतहाई नाशुक्रा बन जाता है और वो कहता है कि हमने तो कभी अच्छे दिन देखे ही नहीं, हम पे तो अल्लाह ने कभी कोई फजल किया ही नहीं। ऐ मुसलमानों, जो चीज तुम्हारे हाथ से जाती रहे उस पर अफसोस न किया, जो हम कभी दे दिया करें उस पर इतराया न करो। ये दोनों चीजें इम्तिहान के लिए हैं।